ୱେଲକମ୍ ଟୁ ବାଲିକ୍ ସ୍ମାର୍ଟ। ଓଡ଼ିଶା ହାଇକୋର୍ଟରେ ନିଯୁକ୍ତିର ସୂଚନା ଆସିଛି। ଏଏସ୍ଓ ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ସେସନ୍ ଅଫିସର, ଯେଉଁଟାକି ଭଲ ଜବ୍ ଗୋଟେ, ମାନେ ସ୍ପେଶିଆଲି ଆପଣଙ୍କର ଓଡ଼ିଶା ପିଲାଙ୍କ ପାଇଁ ଯୋଡ଼ିଏ ହୁଏ। ଏଏସ୍ଓ ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ଗୋଟେ ସେକ୍ରେଟେରିଏଟ୍ ଏଏସ୍ଓ ଆଉ ଗୋଟେ ହାଇକୋର୍ଟ ଏଏସ୍ଓ, ସୋ ହାଇକୋର୍ଟ ଏଏସ୍ଓ ପାଇଁ ନିଯୁକ୍ତି ସୁଯୋଗ। ଦେଖନ୍ତୁ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆସିଯାଇଛି, ନୋଟିଫିକେସନ୍ରେ ଆପଣଙ୍କର ମେନ୍ସନ୍ ହେଇଛି ଡିଟେଲ୍ସ ଥିଙ୍ଗସ୍, ଅନଲାଇନ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଆର୍ ଇନ୍ଭାଇଟେଡ୍ ଫ୍ରମ୍ ଦ ଇଲିଜିବୁଲ୍ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ଫ୍ରମ୍ 10 AM, ଡେଟ୍ ଦିଆଗଲା 25/2024 ଟିଲ୍ ଆଣ୍ଡ ଅପ୍ ଟୁ ରହିଲା, ଭ୍ୟାଲିଡ଼ିଟି ରହିଲା 18/6/2024। ତା ଅର୍ଥ ଆପଣଙ୍କର 20/5/2024 ଆପଣଙ୍କର ରହିବ ଡେଟ୍ ଅପ୍ ଟୁ ଭ୍ୟାଲିଡ଼ିଟି 18/6/2024। 147 ପୋଷ୍ଟ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ହେଉଛି ରିକ୍ରୁଟମେଣ୍ଟ ସେକ୍ରେଟେରିଏଟ୍ ହାଇକୋର୍ଟ ଏଏସ୍ଓରେ, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ 147 ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ ଅଫିସର ଗ୍ରୁପ୍ ବି ପୋଷ୍ଟ, ଏବଂ ଏଥିରେ ପେ ସ୍କେଲ୍ ଆପଣଙ୍କର ରହୁଛି 35,000 to 1,12,400। ଆଣ୍ଡ ଏକର୍ଡ଼ିଙ୍ଗଲି ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ରୁଲ୍ସ ଅନୁଯାୟୀ DA ଆପଣଙ୍କ DNS ଆଲାଉନ୍ସ ଏବଂ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଯାହା ସବୁ ରହୁଛି ଆପଣଙ୍କର ଇନ୍ସେଣ୍ଟିଭ୍ସ, ସେଟା ଟାଇମ୍ ଟୁ ଟାଇମ୍ ଆପଣଙ୍କ ଓଡ଼ିଶା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଥ୍ରୁରୁ ପାଇପାରିବେ। ତେଣୁ ସେ ଭଲ ଜବ୍ କହିଛି, ଦେଟ୍ ସେ ଗୁଡ୍ ଜବ୍। ପିଲାମାନେ ପ୍ରାୟତଃ ଏଟାକୁ ଅପେକ୍ଷା କରିଥାନ୍ତି ଯେ ଏଏସ୍ଓର ପୋଷ୍ଟ କେବେ ଆଡ଼ଭର୍ଟାଇଜମେଣ୍ଟ ହେବ, ଆମେ ଏକ୍ଜାମ୍ ଦେବୁ। ତ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ସୁଯୋଗ ଆସିଯାଇଛି, ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଅଫ୍ ଦ ପୋଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ ଅଫିସର ଓଡ଼ିଶା ହାଇକୋର୍ଟ। ଆଉ ଥରେ ମୁଁ କହିଦେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଫର୍ମର ଭ୍ୟାଲିଡ଼ିଟି ଟାଇମ୍ଟା 20/5/2024 ଆପଣଙ୍କର ଆସିବ ଅପ୍ ଟୁ 18/6/2024। ସୋ 20/5 ମିନ୍ସ ମେ 20ରୁ ଆପଣଙ୍କର ରହୁଛି June 18। ତେଣୁ ଏଇ ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆପ୍ଲାଏ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ଆପ୍ଲାଏ କଲେ ଦେନ୍ ଏକର୍ଡ଼ିଙ୍ଗଲି ଆପଣ ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ତାପରେ ଫଲୋଅପ୍ ମାନେ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରିବେ। ଦେଖନ୍ତୁ ଭ୍ୟାକେନ୍ସି ପୋଜିସନ୍ ସବୁ ମୁଁ କ୍ଲିଅରିଫାଇ କରିଦେଉଛି, ଟୋଟାଲ 147 ପୋଷ୍ଟ ରହୁଛି। ସେଥିରେ ଆପଣଙ୍କର ଜେନେରାଲ ରହୁଛି 70, ସେଥିରେ ଓମେନ୍ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଲା 23, SC/BCଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଲା 5, ସେଥିରେ ଓମେନ୍ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଲା 2, ST-ମାନଙ୍କ ପାଇଁ 57, ଓମେନ୍ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଲା 19, SC-ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଲା 15 ଏବଂ ଓମେନ୍ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଲା 5, ଟୋଟାଲ 147। ତାପରେ ଆପଣଙ୍କ ଫିଜିକାଲ ହ୍ୟାଣ୍ଡିକ୍ରାଫ୍ଟ ଏକ୍ସରିସମେଣ୍ଟ ସ୍ପୋର୍ଟସ ପର୍ସନ୍ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରହୁଛି ଇଏ 6 ପୋଷ୍ଟ, ଇଏ 4 ପୋଷ୍ଟ, ଇଏ ଗୋଟିଏ ପୋଷ୍ଟ। ଫିଜିକାଲ ହ୍ୟାଣ୍ଡିକ୍ରାଫ୍ଟ ପାଇଁ ରହିଲା 6 ପୋଷ୍ଟ, ଏକ୍ସରିସମେଣ୍ଟଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଲା 4 ପୋଷ୍ଟ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କ ସ୍ପୋର୍ଟସ ପର୍ସନ୍ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଲା ଗୋଟିଏ ପୋଷ୍ଟ। ଏବଂ ଏଥିରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଥିଙ୍ଗସ୍ ହେଉଛି କ'ଣ, ଯଦି କୌଣସି କାଟାଗୋରିରେ ଇଲିଜିବିଲିଟି କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ସ ମିଳିଲେନି, ତାହେଲେ ତାକୁ ସେଇଥିରେ ସବଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ କରାଯିବ କେମିତି। ସପୋଜ୍ ଆପଣଙ୍କର ଅପର୍ ମାନେ ଜେନେରାଲ ଲେବୁଲ୍ସରେ ଅଛି 70 ପୋଷ୍ଟ, ସେଥିରେ ଆପଣଙ୍କ ଓମେନ୍ମାନଙ୍କର ରହିଛି 23 ପୋଷ୍ଟ। ସପୋଜ୍ 23 ଓମେନ୍ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଆଭେଲେବିଲିଟି ହେଲାନି, ତେଣୁ କିଛି ପୋଷ୍ଟ ରହିଗଲା, ତା ସେଇଟା ଜେନେରାଲରେ ମାନେ ମେନ୍ ତ ମେନ୍ ମାନେ ମେଲ୍ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ସ ଥ୍ରୁ ଏଇଟାକୁ ମେକଅପ୍ କରାଯାଇପାରିବ। ବଟ୍ SC/ST OBC ଏହିସବୁ କେସ୍ ଗୁଡ଼ାରେ ଜେନେରାଲ ମାନେ ପିଲାଙ୍କୁ ଆଣି ଏଥିରେ ପୁଟ୍ କରିହେବନି, ତାଙ୍କର ସେଇ କାଟାଗୋରୀ ଅଣ୍ଡାରେ ଯେଉଁମାନେ ଯାଉଥିବେ ସେଇମାନଙ୍କୁ ହିଁ ଆଡ଼ଜଷ୍ଟ କରାଯାଇପାରିବ। ଏନିୱେ ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ସେପରେଟ୍ ଇସ୍ୟୁ। ବଟ୍ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ରହୁଛି ଏତିକି ଏତିକି ପୋଷ୍ଟ ସବୁ, 70 ପୋଷ୍ଟ ରହିଲା ଆପଣଙ୍କ ଜେନେରାଲ, 5 ପୋଷ୍ଟ ରହିଲା SC/BC, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ସୋସିଆଲି ଇକୋନୋମିକ୍ ବ୍ୟାକୱାର୍ଡ଼ କ୍ଲାସେସ୍, ଆଣ୍ଡ ST-ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଲା 57, SC-ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ରହିଲା 15, ଟୋଟାଲ 147। ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କ ବ୍ୟାକ୍ଲଗ୍ରେ ରହୁଛି, ଦେଖନ୍ତୁ ଦ ବ୍ୟାକ୍ଲଗ୍ ଭ୍ୟାକେନ୍ସି ରେସ୍ପେକ୍ଟିଭ୍ ଟୁ ଦ ଫିଜିକାଲ ହ୍ୟାଣ୍ଡିକ୍ରାଫ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ଏକ୍ସରିସମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ରହିଛି। ନେକ୍ସଟ ଏଜ୍କୁ ଆସନ୍ତୁ, ନେକ୍ସଟ ଏଜ୍ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ରହୁଛି ଏଜ୍ର ଲିମିଟ୍, ଦ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ମଷ୍ଟ ହାଭ୍ ଏଭୋଭ୍ 21 ଆଣ୍ଡ ବିଲୋ 32, 21 ବର୍ଷରୁ ଅଧିକ ହୋଇଥିବା ଦରକାର ଏବଂ 32ରୁ କମ୍ ହୋଇଥିବା ଦରକାର। ଏବଂ ସେହି ଅନୁଯାୟୀ ତାକୁ କାଲକୁଲେସନ୍ ଡେଟ୍ ରଖାଯାଇଛି 14/5/2024, 14/5/2024 ସୁଦ୍ଧା ଆପଣଙ୍କ ଏଇ ଏଜ୍ଟା କାଲକୁଲେସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ତା ଅର୍ଥ ଆପଣ ସିମ୍ପଲି ଏଇ ୱେରେ ଆପଣ ବୁଝିପାରିବେ ଯେ କୌଣସି ଗୋଟେ କ୍ୟାଣ୍ଡିଡେଟ୍ ଦେଟ୍ ମଷ୍ଟ ହାଭ୍ ବିନ୍ ବର୍ନ ଅନ୍ ଅର୍ ବିଫୋର୍
13/5/2003 एंड ऑन और आफ्टर 15/5/1992 तार तो 1992 मसीह मे 15 तारीख ठार अप टू आपणकर रहिला एज लिमिटेशन दैट इज 2003 मसीह 13/5 माने 2003 मसीह मे 13 तारीख एही रेंज भितरे आपणकर दी एज आसुची ताले आपण एलिजिबिलिटी रहितबे तार तो आपण 1992 मसीह मे 15 पूर्वरो दी जन्म होछन ताले आपण एलिजिबल हेबेनी एवं आपण जदि 13/5/2003 परे जन्म माने जन्मिछन ताले मध्ये आपण एलिजिबल हेई परिबे नाही एही रेंज भितर रहिले आपण एलिजिबल हेबे एवं ए बर्थ डेट मध्ये कैलकुलेशन को निया जाय एवं एथिरे आपणकर एज रिलैक्सेसन मध्ये रहूची 5 इयर्स रिलैक्सेसन रहूची कैंडिडेट मानको पई को माने एससी एसटी एससी बीसी ओमेन मानको पई रहूची 5 इयर्स रो एज रिलैक्सेसन एवं 10 इयर्स रो रिलैक्सेसन रहूची फिजिकल हैंडीकैप मानको पई जो मैंने फिजिकल हैंडीकैप पुणे को कैटेगरी थे ना नॉट लेस देन 40% नॉट मोर देन 50% एवं डिजेबिलिटी केस रे फिजिकल हैंडीकैप केस रे दी एससी एसटी ओबीसी केस रे हिथिबे तले आपनकर 10 माने ये 10 इयर्स होला फिजिकल हैंडीकैप पई एवं 5 इयर्स आपनकर एससी एसटी पई माने 15 इयर्स आपन पाई जे परिबे यदि एससी एसटी किंबा एससी बीसी केस रे आपन आसु जंदी फिजिकल हैंडीकैप रे आसु जंदी बट नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्शन रे नॉर्मल यूजुअल वे रे आपनकर एज रिलैक्सेसन केवल रहूची एससी एसटी एवं एससी एससी बीसी एंड वोमेन मानको पई जनरल केस पई कोनोसी प्रकार एज एज रो कोनोसी रिलैक्सेसन नाही नेक्स्ट एज आपनकर आसंतु देखंतु एजुकेशनल क्वालिफिकेशन माने पोस्ट पई आपनकर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कोन रहया दरकार that person must possess a bachelor degree means what a graduate apan heitwa darkar of any discipline art science commerce kimba sei type relevant konsi mane qualification madhya apan eligible like btech canada apan di heitibe tale madhya graduate hei paribe like this but degree ro mane bachelor degree ro gote mane praman patra apan kor darkar एवं सेथिरे मध्ये हम रखाई जे कंपल्सरी थिंग्स ही और सी मोस्ट हैव एडिक्वेट नॉलेज इन कंप्यूटर एप्लीकेशन मीन कंप्यूटर एप्लीकेशन समरे कंप्यूटर ऑपरेटिंग करिया रे मध्ये तांकर नॉलेज रहितवा दरकार दैट इज कंपल्सरी रिक्वायरमेंट एटा अपन रहला एजुकेशनल क्वालिफिकेशन नेक्स्ट होस संदु एग्जाम फीस अपन को रहू छे एथिरे ए कैंडिडेट इज रिक्वायर्ड टू पे नॉन रिफंडेबल ऑफ एग्जाम फीस दैट इज 500 रुपीस जोटा कि रिफंडेबल हम ना से मानने पे करेंगे अनल यूजिंग डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड और यूपीआई और नेट बैंकिंग जो मोड में चाहिए मैंने आपपर बट यहाँ अनल मैं अनल मोड में हो कैंडिडेट्स मैंने जो मैंने एस सी एस टी होते दैट्स आप फिजिकल हैंडीक्राफ्ट होते कौन सी पेमेंट मैंने एक्जेम्पशन फी ना देर एक्जेम्प्टेड से मैंने कौन सी फीस देवे ना केवल फीस आप पड़ो जनरल कैंडिडेट्स एंड एस सी बी सी मानी पड़ू आपंकर शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ड्राइव एवं फिजिकल डिजेबिलिटी मानी कौन सी एग्जाम फी ना नेक्स्ट एज आप आसीगला देखो सिलेबस ऑफ एग्जाम्स एग्जामिनेशन एथिरे आपंकर रोज स्टेज बाय स्टेज फास्ट रहइबो आपनकर प्रीलिम एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन आपनकर रहइबो 150 क्वेश्चंस 2 आवर्स ड्यूरेशन रहइबो एथिरे आपन पाई पाई माने क्वेश्चन फेस करिवे चारोटी सब्जेक्ट उपरे रीजनिंग मैथमेटिक्स इंग्लिश एंड जीके ई चारोटी सब्जेक्ट उपरे टोटल आपनकर 150 रहइबो क्वेश्चंस एवं एथिरे आपनकर पेनल्टी प्रोविजन एवं ए जो रहला 150 क्वेश्चंस 150 मार्क्स रो जो एग्जाम आसीबो एथिरे आपणकर पेनल्टी प्रोविजन रोचे एवं एही एग्जाम रे मल्टीपल्स माने ऑब्जेक्टिव टाइप सो एथिरे पेनल्टी रोचे 0.5 ता तो हाफ मार्क आपणकर कटि जीवो जदि आपण तो कोनसी नेगेटिव माने कोनसी क्वेश्चन आंसर भूल दउछन माने रॉन्ग आंसर पई देयर शुड बी देयर शैल बी नेगेटिव मार्किंग ऑफ 0.5 एंड हाफ मार्क फॉर ईच रॉन्ग आंसर जदि कोनसी क्वेश्चन आंसर आपण रॉन्ग देले तले नेगेटिव मार्किंग मध्ये रहला 0.5
प्रिलिम रे क्वालिफाई कर सला परे तार अपन नेक्स्ट स्टेज आसीबो अपन को मेन एग्जाम मेन रिटन एग्जामिनेशन एटा अपन को डिस्क्रिप्टिव रहइबो 300 मार्क्स रो रहउछि एग्जाम 5 आवर ड्यूरेशन रहइबो एथिर अपन को सब्जेक्ट रहइबो इंग्लिश मैथमेटिक्स एंड जीएस अंडर रे रीजनिंग आसीबो तो टोटल अपन को इंग्लिश रे आसीबो 100 मार्क मैथमेटिक्स रे आसीबो 100 मार्क एवं जीएस आउ रिजनिंग मिसिक आसो 100 मार्क 300 मार्क पर अपन को एथरे रहइबो एग्जाम एवं का डिविजन रहइबो 5 आवर्स तापर अपन नेक्स्ट स्टेज आसो उटा कंप्यूटर एप्लीकेशन टेस्ट जितरे 100 मार्क्स रहइबो 1 आवर ड्यूरेशन रहइबो सेटा मध्ये अपन को एतर करया पे पडइबो एवं प्रत्येक एग्जाम रे अपन को मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क रखे पे पडइबो क्वालिफाइंग मार्क न रखे पाले अपन एलिजिबल हेबे नाही एवं क्वालिफाइन मार्क मैंने नर्माली डिफेन्स तो रखुन जहाँ गुटे फिक्स 33% कि 44 कि 45% बट आप डिफेन्स कर पीला रिटर्न परफरेन्स से बोर्ड डिस्क्रिप्शन पावर रोज सी पीला परफरेन्स डिफेन्स मैंने डिसीजन ने के कटम मार्क रखिए आप लास्ट स्टेज आसो भायावस भायावस रोज 40 मार्क्स ये सबुटा कैलकुलेशन होगापर आप मेरिट लिस्ट प्रिपेरेसन हम एवं अकॉर्डिंगली जो मैंने मेरिट लिस्ट टॉप रे 150 प्लेस 147 प्लेस से निजुक्ति सुजोग मिल दिस इज द प्रोसीड्योर एंड देखो आप एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करेंगे ऑनलाइन रे सेंड हम एप्लीकेशन शुड बी सबमिटेड थ्रू ऑनलाइन मोड ओनली लिख दी केवल ऑनलाइन आप एप्लीकेशन अपन माने पुट करिवे सबमिट करिवे लॉगिन करिवे इनटू वेबसाइट तक रहउची हाई कोर्ट रो वेबसाइट दिस इज द वेबसाइट एड्रेस रिक्रूटमेंट कॉर्नर एग्जामिनेशन पोर्टल देन क्लिक द रिक्रूटमेंट और टू द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर 2024 तो आप पोर्टल करेंगे एवं भेतर आप जहाँ सब रोचे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स सबमिट करेंगे डॉक्यूमेंट्स टाइम भेतर किसी मेंशन करेनी आप ये एड्रेस मैंने नोटिफिकेशन एड्रेस देखिपारे आप कौन कौन सर्टिफिकेट रिक्वायरमेंट सब रोचे से सर्टिफिकेट सांगे से सर्टिफिकेट सब तार फोटोकॉपी आपरे ऑनलाइन रे पुट करेंगे और सबमिट करेंगे ये हूँ आपंकर ऑनलाइन एप्लीकेशन एड्रेस सो दिस इज द थिंग्स बड़ सुजोग गोटे आप भल भाव प्रिपेरेसन करूँ एवं चेष्टा करूँ जमी टार्गेट को हिट करने तो थैंक यू।